गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम करेंगे मैचिंग ई साउंड की। सबसे पहले हम डेट डालेंगे 21/6/21। ये देखो पिक्चर्स बनी हुई है इस साइड, इधर नेम लिखे हुए हैं। पहले हम यहाँ नेम पढ़ेंगे और उसके बाद स्पेलिंग इसको मैच करेंगे, ठीक है। PEN पेन, पेन की पिक्चर कौन सी है, इसको हम पेन से मिलाएंगे। उसके बाद है DEN डेन, डेन माने क्या होता है, गुफा। WELL वेल, वेल माने कुआं। JET जेट, जेट माने जेट। TEN टेन, टेन 10। BELL बेल, बेल माने क्या होता है, घंटी। उसके बाद है RED रेड। यहाँ पे देखो, एक मिनट, RED रेड, ये देखो सर्कल में हमने रेड कलर भरा है, यहाँ पे क्या आएगा, रेड। RED रेड, इसको हम रेड कलर से मिला देंगे। EGG एग, एग माने क्या होता है, अंडा। NET नेट, नेट माने जाल। LEG लेग, लेग माने क्या होता है, पैर, ठीक है। ऐसे आप सारी स्पेलिंग बोल बोल के मैच करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कलर्स नेम। ये देखो बॉक्स में मैंने कलर भरे हुए हैं, इनकी हमें स्पेलिंग लिखनी है। सबसे पहले देखो कौन सा कलर है, रेड। रेड की स्पेलिंग लिखेंगे हम RED रेड। अगला है येलो, YELLOW येलो। नेक्स्ट है ऑरेंज, ORANGE ऑरेंज। फिर है ग्रीन, GREEN ग्रीन। उसके बाद है ग्रे, GREY ग्रे। नेक्स्ट है ब्लू, BLUE ब्लू। फिर है पिंक, PINK पिंक। ब्लैक, BLACK ब्लैक। लास्ट में है वाइट, WHITE वाइट। एक बार हम दोबारा से स्पेलिंग बोल बोल के लिखेंगे। RED रेड, RED रेड। येलो, YELLOW येलो। रेड माने लाल, येलो, येलो माने क्या होता है, पीला। ऑरेंज, ORANGE ऑरेंज, ऑरेंज माने संतरी। ग्रीन, GREEN ग्रीन, ग्रीन हरा। ग्रे, GREY ग्रे, ग्रे सलेटी। ब्लू, BLUE ब्लू, ब्लू माने क्या होता है, कौन सा कलर होता है, ब्लू, नीला। पिंक, PINK पिंक, गुलाबी। ब्लैक, BLACK ब्लैक, ब्लैक माने काला। वाइट, WHITE वाइट, वाइट कौन सा कलर होता है, सफ़ेद, ठीक है।
ऐसे आप बोल बोल के स्पेलिंग लिखोगे और साथ साथ लर्न भी करते जाएंगे। ठीक है बच्चों।